ये लो हरी मिर्च। ये दे आगे से तोड़ने पड़ती है, फिर पीस के खाना। ये हरी मिर्ची है ये। ये काली और लाल दोनों एक साथ ही निकलती हैं। ये यार चटनी बना के पीना इसकी, ज़बरदस्त। ये देखो ये है बैंगन का दरख्त। शिमला ना, शिमला जी, ये शिमला है, ठीक है। शिमला। शिमला मिर्च ये भी, ये नजर आ रही, लग रही, ये शिमला है, ये शिमला लगी है, ये बड़ी होगी। और ये बताऊँ, मैं बताऊँ जिनको बोलते हैं ना बताऊँ, ये वो बताऊँ है। ये क्या होता है? बैंगन नहीं होते काले हाँ, वाले, काले बैंगन। वो है। अच्छा, ये वाली चटनी बना के खाना है। हो ये मकई लगी है, भुट्टा। मकई।